हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टेक्निकल अंकित यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ एडजस्टेबल एल्यूमिनियम ट्राइपॉड स्टैंड होल्डर के अनबॉक्सिंग। ये मैंने परचेस किया है अमेजोन से। अगर आप एक यूट्यूब क्रिएटर हो और इस तरह का ट्राइपॉड स्टैंड आपको परचेस करना चाहते हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप इसको परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसकी देखते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसे है, ट्राइपॉड कैसा है। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि मैं हमेशा इस तरह के वीडियो हमारे चैनल पर लाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं।